बिल्कुल घस से कोई घस गया पूरा, दोनों आगे पीछे का दोनों घस गया। अभी हम जा रहे हैं लेने नया। अभी जा रहे हैं भाई नया लेने के लिए। तो गाइस ये नया वाला लगा दिए, ये नया वाला है, ये पुराने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पर बहुत अच्छी सर्विस होती है गाड़ी की और सस्ते में हो जाता है भाऊ। आप अपने दुकान के बारे में बता सकते हो? जो भी काम है सब अच्छे से होता है। जो भी काम रहेगा लेके आना घर के लिए, टू व्हीलर का। ठीक है। तो गाइस मेरी गाड़ी का आगे और पिछला ब्रेक दोनों ख़त्म हो चुके हैं, तो अभी चेंज करा रहा हूँ। गैरेज का भी कर लेना ऊपर वाला, मेरे बोर्ड कॉस्टर ये सर्विस कर रहे हैं, ये मैकेनिक है हमारे। रिव्यू दो। तो गाइस ये देखिए बिल्कुल घस से कोई है, घस गया पूरा, दोनों आगे पीछे का दोनों घस गया। अभी हम जा रहे हैं लेने नया। अभी जा रहे हैं भाई नया लेने के लिए। तो गाइस ये नया वाला लगा दिए, ये नया वाला है, ये पुराने वाले हैं। ये आगे का है क्या? हाँ आगे का। हाँ। तो एक बार अपना लोकेशन बता दो, ये कौन सा लोकेशन है? ये हीरानंदनी कोई हाँ टाटा पावर के सामने। ठीक है। तो गाइस टाटा पावर इधर है। ठीक है। गाइस अभी ऑयल पलटी कर रहे हैं। तो गाइस देखिए कितना काला निकल रहा है। हाँ पाना आता है। हाँ वो हट जाएगा क्या अभी? हट जाएगा, अभी सर्विस हो जाएगा। वो भी हटा देना भाई। तो गाइस गाड़ी जाने वाली है रत्नागिरी गोवा, जो सर्विस हो रही है इसकी। फिल्टर, हाँ वो जो फिल्टर रहता है ना वो भी देख लेना। फिल्टर की एयर फिल्टर बोलते हैं ना उसको, जो फिल्टर लगा रहता है वो। फिल्टर कभी चेंज किया कि नहीं? अभी तो लिया है गाड़ी यार, 4-5 महीने में क्या चेंज करेगा? 4 महीने में चेंज करता है। मैंने ये फिल्टर चेंज कर दिया। चेंज किया रहेगा, चेंज किया रहेगा। हाँ सर्विस कराए थे ना सर्विस सेंटर में। हाँ उसका 3 सर्विस हो गया। 2 सर्विस हो जाएगी, तीसरी एक थी। अलग कॉम्प्लेक्स में। हाँ मेरे तो मैं काम करता तो मैं किया रहेगा इसका सर्विस। 2-3 महीना पहले। हाँ। ये वीडियो मत डालना, उनको पहले लेके जाते बिजली आड़ा टेढ़ा करके देते। तो काम किया तो मालूम है अच्छे से, नहीं करते हो सिंधी लगाते हो। तो गाइस ये कैस्ट्रॉल का ऑयल पड़ रहा है इसमें। तो गाइस गाड़ी खरीदना आसान नहीं है, गाड़ी को पालना बहुत कठिन है। हाँ फूल हो गया, वही तो आधे से ऑयल चले गए 5 दिन बाकी है, 5 तारीख हुआ था। बराबर क्या था पिछली बार? बरोबर है। तो गाइस दोनों में ब्रेक ऑयल है। भाई इसका वो ब्रश आता है ना, ब्रश से थोड़ा साफ कर दो ना उसको। ब्रश से साफ करने का मतलब है कि करना पड़ेगा। उसमें नहीं डालने का रहता नहीं सिर्फ होएगा, ब्रेक नहीं लगेगा। कभी डालना मत भूल के। तो गाइस से पाना वाला आइकन हटा रहे हैं, अभी देखते हैं। वो पाना हटाने का क्या? हाँ
वो हट जाएगा तो लगेगा कि गाड़ी की सर्विस होगी। नौ 1500 गाड़ी चली थी। तो गाइस पाना वाला आइकन हट चुका है, गाड़ी रेडी हो चुकी है। गाड़ी रेडी हो चुकी है, पूरी सर्विस हो गई है गाड़ी की। कितने लोग खत्म